अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ फरहान राजपूत फ्रॉम mtechshore.com और आज आपके लिए एक लेटेस्ट गेम स्टिक का रिव्यू लेकर आए हैं जो कि आप अपने स्क्रीन पे इस वक्त देख रहे होंगे। सो मेरे हाथ में इस वक्त है K8 गेम स्टिक। K8 गेम स्टिक जो है 2024 के लास्ट में आने वाली गेम स्टिक है और इंतहाई एडवांस और लेटेस्ट फीचर और हाई स्पेसिफिकेशन के साथ K8 गेम स्टिक जो है वो इंट्रोड्यूस करवाई गई है चाइना की तरफ से। सो गेम स्टिक क्या चीज़ है? गेम स्टिक एक ऐसी डिवाइस होती है जो कि आप अपनी किसी भी LCD LED मॉनिटर के ऊपर लगा के उसके अंदर गेम्स एंजॉय कर सकते हैं। ना आपको इंटरनेट की जरूरत है और ना ही किसी और चीज को परचेज करने की जरूरत है, कोई CD वगैरह, कोई गेम्स वगैरह डलवाने का कोई खर्चा नहीं है, कोई USB वगैरह नहीं आपको चाहिए। सो K8 जो है इस सीरीज में इस वक्त की सबसे लेटेस्ट गेम जा रही है, गेम स्टिक जा रही है। इसी को आज हम रिव्यू करेंगे, इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, कुछ सेलिएंट फीचर आपको बताता चलता हूँ। 1990 से लेकर 2008 तक आने वाली जितनी रेट्रो गेम्स हैं, कुछ एडवांस गेम्स हैं, वो